अपने शर्मा जी, गुप्ता जी, प्रेस वाली आंटी और छोटू सब चीखते हैं यार। और इंसानों को अगर मैं छोड़ भी दूं तो हमारे कुत्ते बिल्ली भी चीखते हैं। पर हमने कभी सोचा ही नहीं कि ये चीख क्यों आती है। आपने भी नहीं सोचा ना? कोई बात नहीं, आज हम इस वीडियो में ये जानेंगे कि हमें चीख क्यों आती है। क्या शुरुआत है। तो चीख को जानने से पहले हम अपनी नाक को थोड़ा जान लेते हैं। तो आपने देखा होगा कि आपकी नाक के अंदर कुछ बाल होते हैं और म्यूकस होता है। अब ये म्यूकस क्या चीज है? जब आपको छींक आती है और आपकी नाक भर जाती है तो रुमाल से जो आप पोंछते हो और रुमाल में जो दिखता है ना, उसी को म्यूकस कहते हैं। तो ये म्यूकस और ये बाल किसी कारणवश ही नाक के अंदर होते हैं। तो जब भी कोई धूल या कोई रोग पैदा करने वाला जीव, कोई जर्म अगर हमारे नाक से एंटर करे, हमारी नाक से अंदर जाने की कोशिश करे, तो ये बाल और ये म्यूकस की वजह से वो वहीं पर अटक जाते हैं और वहीं चिपक जाते हैं। तो अगर यही चीजें, यही डस्ट, यही पैथोजेंस हमारे नाक में फंस जाते हैं तो इनको बाहर निकालने का भी तो कोई तरीका होना चाहिए ना। आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं। तो दरअसल छींक हमारे शरीर का एक तरीका है नाक के अंदर गई हुई सारी हानिकारक चीजों को बाहर फेंकने का। अगर यही चीजें आपके अंदर तक चली जाएं तो यही चीजें, वही पैथोजेंस आपको बीमार भी कर सकती हैं। आपने कभी कभार देखा होगा जब आप घर की सफाई करते हैं, डस्टिंग करते हैं, तो धूल मिट्टी की वजह से आपको बहुत छींक आती है। और कुछ लोगों को फूलों से एलर्जी होती है, तो फूलों में जो पॉलिन्स होते हैं वो जब उनकी नाक में जाते हैं तो उनकी नाक उसको बाहर फेंकने के लिए छींकती है। इसी तरीके से अगर आपको जुकाम हुआ हो तो आपने ये नोटिस किया होगा कि आपको बहुत छींक आती है। वो इसीलिए आती है क्योंकि जो जर्म्स होते हैं, जो बीमारी फैलाने वाले कीटाणु होते हैं, वो आपकी नाक में घुस जाते हैं। तो छींक ही एक तरीका है जिसके द्वारा वो सब कीटाणुओं को बाहर फेंका जाता है। कितना सही तरीका है ना। तो ज्यादातर लोग छींक आने का ये कारण जानते ही हैं, लेकिन छींक आने का एक और कारण है। तो जैसे कि हम अपने घर की सफाई करते रहते हैं टाइम टू टाइम, इसी तरीके से हमारी जो नाक है वो छींक का प्रयोग करती है पूरे सिस्टम को साफ करने के लिए टाइम टू टाइम। तो आपको ये तो पता चल गया कि छींक से आपको फायदा होता है, लेकिन इसी छींक से किसी और को नुकसान हो सकता है। जब भी आप छींकते हैं आपकी नाक में जो भी पैथोजेंस हैं, जो भी डस्ट पार्टिकल है, वो सारा बाहर फेंकता है और वो एयर में चला जाता है। तो हवा में ये बीमारी फैलाने वाले जीव होने के कारण अगर कोई और उस हवा में सांस लेता है तो वो उन पैथोजेंस को भी अपने अंदर ले सकता है और उससे बीमार भी हो सकता है। तो आपने देख लिया ना कि हमारा शरीर और हमारा दिमाग कितने शाणे हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इसी तरह के प्रश्न अगर आपके भी दिमाग में आते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे उन सवालों के जवाब देने का। तो अब हम मिलेंगे अपनी नई वीडियो में एक नए प्रश्न के साथ। तब तक के लिए आई नहीं।